ये यहाँ पे इस पे आता है, और ये गर्दन के पीछे भी आता है कि हल्का हल्का, यहाँ पीछे यहाँ नहीं आता, फिर यहाँ पे कॉलर पे आता है। और हाँ, तो खाने में भी तकलीफ होती है क्या? अभी ऐसा नहीं, पीछे जाओ तो जाने, सिर्फ यहाँ पीछे आता है हल्का, हो गया आगे रात होगा, ये तरफ पीछे करो, ये तरफ पीछे करो, इस पोर्शन को ये सिर्फ यहाँ पे, ये यहाँ पे यहाँ तो नहीं आता कभी, यहाँ पे सिर्फ इस मसल पे थोड़ा अलाइन कर रहा हूँ आपके जॉइंट्स को, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राजनंदन पटेल। आज हमारे पास हैं रुपेश कोष्टा जी, जो कि बैक पेन और सर्वाइकल रिलेटेड इश्यूज लेके आए थे। उन्हीं की जबानी सुनते हैं कैसा फील कर रहे हैं आफ्टर ट्रीटमेंट। तो रुपेश जी, बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दिया डॉक्टर साहब ने, और मैं काफ़ी दिनों से बैक पेन और शोल्डर पेन से थोड़ा सा प्रॉब्लम थी मुझे, तो आज ट्रीटमेंट लेने के बाद बहुत अच्छा लगा। मैं धन्यवाद करता हूँ डॉक्टर जी को, बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दिया मेरे को। ओके, अभी क्या क्या इश्यूज थे पहले आपको? कॉलर में पेन रहता था और बैक पेन था काफ़ी। तो कहाँ पे वर्किंग में हो और आप अभी बेसिक? मैं मुंबई में हूँ, जबलपुर कुछ दिनों के लिए आया हूँ, इसलिए ये मेरे जान पहचान के डॉक्टर हैं, इसलिए मैं उनके क्लिनिक में ट्रीटमेंट लूँगा। थैंक यू वेरी मच फॉर योर फीडबैक।